that we are going to see what? Diversity. So next part is what? Who is IPCC? Samajh mein aa raha? Jo role IPCC play kar raha hai, report dene ka kaam, wahi role karega MEA. Who karega? What is the name? MEA, Millennium Ecosystem Assessment. Millennium. What the name I said that? Millennium Ecosystem Assessment. Can you remember? Millennium Ecosystem. Wahan pe jo IPCC, he was putting their assessment report to the COP. The same way here it is, who is doing? MEA. He is giving their, what I said that, assessment report to whom? COP of Convention on Biodiversity. Yes or not? It is clear. क्योंकि आप correlate करके थोड़ा सा idea दे दिया, जिसे आगे मैं चलूँ तो आपको दिमाग में रहे, याद रहे कि IPCC, MEA दोनों का role क्या है? Collection of data. Convention on Biodiversity. इसकी जो मीटिंग होती है कॉप, ये क्या है? कन्वेंशन. और जब प्रोटोकॉल के लिए बैठेंगे तो क्या बोला जाएगा? बताया था मैंने, सीएमपी नहीं, कॉप मॉप. इसमें क्या बोलेंगे? कॉप मॉप. अंडरस्टूड? द कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी विच इज सिटिंग फॉर द मीटिंग ऑफ पार्टी. और क्लाइमेट चेंज में उसको क्या बोला जाता था? जस्ट टेल मी, सीएमपी. यस आर नॉट? सीएमपी. थोड़ा सा डिफरेंस तो दिखना चाहिए, क्लाइमेट चेंज के लिए बैठ रहा है कि किसके लिए बैठ रहा है. सो इट इज अ कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी एंड दे आर सिटिंग एवरी टू इयर्स. एवरी दे आर कॉप सिटिंग मीटिंग, कॉप मीटिंग इज एवरी, जबकि क्लाइमेट चेंज एवरी ईयर. यस आर नॉट? क्लाइमेट चेंज इट इज एवरी ईयर. डिजर्टिफिकेशन, डिजर्टिफिकेशन एवरी टू ईयर्स. तो इन तीनों में केवल क्लाइमेट चेंज इज सिटिंग एवरी ईयर एंड देन बायोडाइवर्सिटी टू ईयर्स एंड डेजर्टिफिकेशन टू ईयर्स. कैन यू रिमेंबर? सो आई सेड दैट टू ईयर्स वी हैव बीन एबल टू सी. फर्स्ट टाइम 2000 में क्या हुआ था? मेरे साथ बोलेंगे, कार्टेगाना, नागोया, कार्टागेना, कार्टागेना है, कार्टागेना, नागोया. ये क्या है? ये कहां से निकल कर आया? बायोडाइवर्सिटी में से. कहां से निकल कर आया? और फिर क्या किया? काटा. तो पहले काटा किसने? काटा नाग ने. तो पहले विच प्रोटोकॉल कैम? कार्टागेना प्रोटोकॉल एंड देन विच प्रोटोकॉल? नागोया. So in the 2000, which protocol established? Kata. So in the 2000, which protocol came? Tell me. Cartagena protocol. Lekin ye 2000 mein नहीं कंप्लीटली आया. पहले हम लोग देखते हैं रेटिफिकेशन क्या होता है. ध्यान से, रेटिफिकेशन इसका मतलब है कि यू आर बाइंडिंग टू फॉलो. यदि आपने रेटिफाई कर दिया, मींस दैट इज अप्लीकेबल ऑन यू. इट इज क्लियर? इट इज अप्लीकेबल ऑन यू, रेटिफिकेशन. इफ यू आर नॉट डन, then it is not. So listen me, there are the three ways of ratification. First, automatically you are the signatory country and you are following it and you said yes, signatory kiya aur saath mein usi ke law ratification bhi ho gaya. Another one, aapko apne country mein jaakar usse related law banana hoga.
Understood it? You have to make the law in your own, then in your country it will be ratified. Yes or not? Kaun sa bola? Automatically you have signatory country and you said that I want to ratify it. Aap signature kar diya, ratification. Another ratification is, I said that, yes, tell me, you have to make law in your own country, then it will be ratified by you. Or another way, after ratification, some period has been given. Soch lo, rehna chahte ho ki nahi rehna chahte ho. Understood? Some 90 days period. Some period will be given to you so that you can think of, and finally you should be there. Kyunki wo USA wala halat nahi ho ki ghuse aur bhai sab bahar aa gaye. Yes, I said that what? Tell me. Which are the three? Automatically nahi, matlab aapne signature kar diya. Uske liye zaruri nahi ki law banaiye. Yes or not? Another, you have to make law in your own country. And the third, अब लॉ आपने कर भी लिया हो तो कभी कभी क्या बोलते हैं, आफ्टर 90 डेज पीरियड वी आर गिविंग एंड देयर आफ्टर यू कैन बी फाइनली रेटिफाइड. यस आर नॉट? जो ये कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी हो सेकंड रूल में, इंडिया हैज एक्सेप्टेड इट. कार्टेगेना प्रोटोकॉल 2000, बट इन 2002 इंडिया मेक नेशनल बायोडाइवर्सिटी एक्ट. व्हेन ही मेक एंड देयर आफ्टर इट बिकम बाइंडिंग अपॉन. Understood it? So which example understood? So pehla ratification kaisa hoga? Tell me. After accepting by signature, you become ratified. Otherwise, second one, after making laws in your own country. Yes. Third, yes, tell me. Some excess period. Yes or not? Which? Some period. 90 days or some extra period. 90 days period. It is clear. Aapne accept kar liya. Phir bhi aapko bola ja raha hai, yes, I am giving you plus 90 days period. It is clear. So which are the three ways of ratification is clear to you? Shall I remove? Kaun sa hum log kar rahe hain? Convention on biodiversity. Shall I remove na? Fatafat bataiye. Cartagena protocol kab aaya? Kab aaya? आया लेकिन फोर्स में आया 2003 में. कब आया? इन द 2003, क्योंकि इसको एक लिमिटेड फोर्स में चाहिए. द सम नंबर ऑफ कंट्रीज दैट दे शुड व्हाट फॉलो. सो कार्टागेना प्रोटोकॉल ये किसके लिए? स्टेल में कंजर्वेशन ऑफ biodiversity. Next, sustainable use of biodiversity. Third, fair and equitable sharing of. अच्छा कुछ रटा हुआ है. Benefits of, benefits arising out of utilization. अब इसके आगे क्या है बताओ? हाँ, yes. And this money will go to CBD. यहां से जो benefit होगा इसका money किसके पास जाएगा? Extra fair and equitable sharing करोगे और ये money किसके पास जाएगा? Tell me. CBD, Convention on Biodiversity, to for their maintenance. Is it clear? So what are the three aspects of Cartagena Protocol? Tell me. ये तो main, जैसे आप बोलते हो ना कि
सर मैंने क्लास टेंथ आई हैव क्रॉस्ड, क्लास ट्वेल्थ आई हैव क्रॉस्ड, ग्रेजुएशन आई हैव डन, यस आर नॉट? तो ये वही है, यस। अब जो है कि आपने किस में ग्रेजुएशन किया है, यस आर नॉट? अब ये हो रहा है कैटेगरी ऑफ सैलरी मूव। सलाई बोलो तो सही। कार्टेगेना प्रोटोकॉल इज स्पेशली फॉर द टू वेज यू कैन से इट इज फॉर बायो सेफ्टी। इट इज व्हाट? किसके लिए था ये स्टेटमेंट? जब आप इंपोर्ट कर रहे हो तो आपको क्या हो, इफ आई एम इंपोर्टिंग एनी काइंड ऑफ क्रॉप, सपोज आई सेड दैट बीटी कॉटन इफ आई एम इंपोर्टिंग फ्रॉम व्हाट? यूएसए, यस। समझ में आ रहा है ना? ये कैसा है? एलएमओ, लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, जीएमओ के लिए नहीं होता है। यहां पे जितनी भी बात होती है किसके लिए होता है? एलएमओ, लिविंग मॉडिफाइड ऑन स्पेशली फॉर क्रॉप्स, स्पेशली फॉर क्रॉप्स एंड देन ट्रीज एंड ऑल। तो हमने क्या बोला? दो चीज, ए आई ए एंड बायोसेफ्टी क्लियरिंग हाउस। एडवांस्ड इंफॉर्मेशन असेसमेंट, इट इज क्लियर? एडवांस्ड इंफॉर्मेशन। तो यूएसए ने मुझे क्या दिया? यूएसए से मैं परचेज कर रहा हूं, तो ही हैज गिवन मी एडवांस्ड इंफॉर्मेशन, मुझे देना पड़ेगा इसे, यस आर नॉट? बिफोर आई एम गोइंग टू इंपोर्ट सपोज बीटी कॉटन फ्रॉम यूएसए, तो बिफोर इंपोर्टिंग ही हैज टू गिव मी ऑल इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग बीटी कॉटन। सो इंडिया, तो इंडिया हैज टू, आई सेड दैट टेल मी ऑल इंफॉर्मेशन बिफोर इंपोर्टिंग सो दैट आई कैन टेक डिसीजन। हमारी डिसीजन किस पे बेस कर रही है? टेल मी द इंफॉर्मेशन दैट हैज बीन प्रोवाइडेड बाय, और ये इंफॉर्मेशन जो दिया गया है उसको कौन क्लियर करेगा? कौन क्लियर करेगा ये सही इंफॉर्मेशन है या नहीं? बायोसेफ्टी कि जिससे कि इफ एनी आई सेड दैट विच कंट्री, एनी कंट्री इज इंपोर्टिंग देन दे शुड नॉट फेस प्रॉब्लम। So, क्या हमने बोला? इट इज क्लियर्ड बाय, यस टेल मी, कार्टेगेना प्रोटोकॉल रिलेटेड टू बायोडायवर्सिटी, यस आर नॉट? हु विल क्लियर इट? क्लियर्ड बाय कार्टेगेना प्रोटोकॉल ऑफ बायोडायवर्सिटी सीपीबी, यस आर नॉट? उसी ने तो बोला कि आप मुझे क्या है, आपने इंफॉर्मेशन दे दिया इंडिया को, बट क्या ये दिस इंफॉर्मेशन इज 100% करेक्ट? तो ये क्लियर करेगा, देन इंडिया विल टेक फाइनल डिसीजन, इज इट क्लियर? सो विच आर द टू थिंग्स आर देयर? यस टेल मी, यस टेल मी, एडवांस्ड इंफॉर्मेशन, अनदर बायोसेफ्टी क्लियरिंग हाउस, क्लियर हो गया? इन विच प्रोटोकॉल? कार्टागेना प्रोटोकॉल आफ्टर द 2000-2010 में, लेकिन इससे बीच का एक पीरियड था। ये सारा क्या था? एलएमओ, एलएमओ से कौन परेशान हो जाएगा? ये क्लियरिंग करवाना, वो करवाना, हु विल गेट प्रॉब्लम? टेल मी, यूएसए। तो वर्ल्ड में सबसे ज्यादा बायोटेक्नोलॉजी हु इज एडवांस्ड? यूएसए। यदि देश में, वर्ल्ड में देखा जाए 100% बायोटेक्नोलॉजी, 70% बायोटेक्नोलॉजी यूएसए। मेरे साथ बोलेंगे यूएसए, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना, चीले, उरुग्वे, ये छह कंट्री कहे जाते हैं मियामी ग्रुप। व्हाट दे आर नोन एज? थ्री आर डेवलप्ड एंड थ्री आर
developing, or they oppose this Cartagena protocol. Because they don't want to go through such kind of what? Bureaucratic procedures, yes or not? They don't want to go through this cumbersome what? Bureaucratic. So, likhenge. So, Miami group, kis protocol kya against aaya tha? Tell me. Yes, likhenge. Miami. Miami, jante hai na kahan par hai? Florida state of USA. Likhenge. Next, isi se related hai Miami group. Heading is what? लेकिन हम लोग कर क्या रहे हैं कन्वेंशन ऑन बायोडायवर्सिटी यस मियामी ग्रुप लिखेंगे इट इज अ ग्रुप ऑफ थ्री डेवलप्ड कंट्रीज लाइक इट इज अ ग्रुप ऑफ थ्री डेवलप्ड कंट्री याद हो गया कौन कौन सा यूएस कनाडा ऑस्ट्रेलिया थ्री डेवलप्ड कंट्री लाइक यूएस कनाडा ऑस्ट्रेलिया Is it clear? And developing country like Uruguay, Chile. Argentina, Uruguay, Chile. This Miami group, next point, this Miami group opposed this cumbersome and difficult cumbersome or difficult bureaucratic procedure of Cartagena protocol. Yes or not? Samajh mein aa gaya? Why do the Miami group came into existence? Against the Cartagena protocol. Understood it? अरे बोलो तो सही जब मैं ये सारी चीजें बताता हूँ ना तो मुझे बहुत इंटरनली हैप्पीनेस होता है क्योंकि मैं भी आप लोगों की तरह यूज स्टूडेंट था एक समय और मैं मारा मारा घूमता था कि मुझे कुछ बता दे कोई और नोट्स के पीछे ही लगा रहता था नोट्स लिखा दिया कोई बुक्स कर लिया एंड आई हैव बीन ऑल्सो टॉर्चर्ड तो मुझे अपने तरफ से बहुत खुशी होती है कि आई एम ट्राइंग टू गिव यू ऑल द स्टोरी दैट इट इज रिक्वायर्ड टू यू सो विच मियामी ग्रुप और क्यों अपोज किया व्हाट इज द रीजन बिहाइंड टू अपोजिंग दिस टेल मी दे डोंट वांट टू गो दिस अभी यूएसए को नहीं पता है कि एक और प्रोटोकॉल आने वाला है उसके बाद उसकी और वाट लगने वाली है वो है सप्लीमेंट्री प्रोटोकॉल नागोया इन 2010 Which one? Supplementary. Not protocol, but as I said, a supplementary protocol. Uske baad tu USA ki what lag gai. Tum banao Miami group. Likhenge. In 2010, a supplementary protocol for Cartagena, has been taken place at Nagoya known as Nagoya Protocol known as पहले के दो पॉइंट्स तो थे ही याद है ना AIA and biosafety. Is it clear? अब और जुड़ गया. Yes. यदि मैं BT cotton लाया और उसके वजह से मेरा production by chance नहीं हुआ, तो farmers की भरपाई कौन करेगा? आपने तो बोला it is I said that more productive. BT कॉटन एक्चुअल में एक प्रकार का क्या है बेसिथिलस कॉर्ब कॉटन है एक प्रकार का वॉर्म्स था जो उसके पत्तों को क्या करता था खा जाता था और उससे इसके लिप्स की जो जगह जगह क्या हो जाते थे होल्स
और होल से क्या हो जाता था, क्लोरोफिल एंड फॉर्मेशन ऑफ फूड आज लेस, उसकी वजह से कॉटन बॉल फॉर्मेशन इज लेस। अब वहीं से निकाल के डीएनए डाल दिया किसमें, भाई साहब खाते हैं नीचे, सो ग्रीनरी मेंटेन, बट वी डोंट नो क्या उसका डीएनए आफ्टर 10-20 इयर्स कैन प्रोटेक्ट, कैन क्रिएट सम काइंड ऑफ प्रॉब्लम एनवायरमेंटल रिलेटेड, मे बी इट विल अफेक्टिंग द सॉइल, इट मे क्रिएटिंग सम पैथोजेंस एंड व्हाट आई डोंट नो। तो उस समय इफ इट हैपेंस देन हु विल पे फॉर दिस डैमेज, हु विल रिड्यूस दिस डैमेज, देन इट विल बी यूएसए। कहां से लिया था हमने, यूएसए। देन हु विल पे, यूएसए। तो ये जोड़ दिया गया, बोला तो अभी तो तुम ये ब्यूरोक्रेटिक प्रोसीजर से अगला आ गया, यस रिड्रेशल मैकेनिज्म, व्हिच वन फॉर द डैमेज, यस आर नॉट, लिखेंगे नागोया प्रोटोकॉल फर्स्ट पॉइंट, रिड्रेशल मैकेनिज्म फॉर डैमेज, रिड्रेशल मैकेनिज्म फॉर फर्स्ट पॉइंट, रिड्रेशल मैकेनिज्म फॉर। सेकेंड आई सेड दैट फेयर एंड इक्विटेबल शेयरिंग ऑफ, फेयर एंड इक्विटेबल शेयरिंग ऑफ बेनिफिट अराइजिंग आउट ऑफ यूटिलाइजेशन ऑफ एलएमओ, तो फाइनली ये सीबीडी में ये लाइन कब आया, 2010 के बाद, जिसके लिए फेयर एंड इक्विटेबल शेयरिंग ऑफ बेनिफिट अराइजिंग आउट ऑफ व्हाट, क्लियर है, ऑफ विच यूटिलाइजेशन, एलएमओ लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, इज इट क्लियर। सो विच आर द टू प्रोटोकॉल्स वी हैव बीन एबल टू सी अंडर द कन्वेंशन ऑन बायोडायवर्सिटी, क्लियर। तो ये समझ में आपको आ गया, लिखेंगे नेक्स्ट पॉइंट, इट इज मिलेनियम इकोसिस्टम असेसमेंट, मिलेनियम कन्वेंशन ऑन बायोडायवर्सिटी वी हैव फिनिश्ड विद, लेकिन इसमें रोल किसका आ रहा है, यस टेल मी, एम ई ए, मिलेनियम इकोसिस्टम असेसमेंट, लिखेंगे इट इज सिमिलर एज आईपीसीसी, इट इज सिमिलर एज आईपीसीसी इन विच ही प्रेजेंट इट्स, इन विच ही प्रेजेंट इट्स assessment report to the COP of convention on biodiversity, to the COP of convention on biodiversity, millennium ecosystem assessment, got it, millennium ecosystem, so he gives what their reports, एंड ध्यान से आप मिलेनियम इकोसिस्टम पीआरसी, हमने क्या बोला, इसमें पी की जगह ये कर दूंगा तो क्या बन जाएगा, पीआरसी, विच आर द वर्ड आई सेड दैट, सब भी पढ़ा करो, P for provisioning services, P for R for regulating services, which one, R for C for consumer services and support already supporting services, ये चार चीजें हैं जिसके ऊपर मिलेनियम इकोसिस्टम असेसमेंट अपना काम करता है, यस, प्रोविजनिंग, उस रीजन में फूड, वुड, फ्यूल, ये कौन प्रोवाइड कर रहा है, यस टेल मी,
नेचर, कैसा एग्जिस्टेंस वहां पर, यस और नॉट? यदि ऐसा नहीं हो रहा है इसका मतलब है दैट एरिया हैज व्हाट इकोसिस्टम, बायोडायवर्सिटी इज इन प्रॉब्लम, यस और नॉट? रेगुलेटिंग, आई सेड दैट क्लाइमेट रेगुलेशन, विच रेगुलेशन? क्या क्लाइमेट इज रेगुलेटिंग इटसेल्फ, यस और नॉट? क्या क्लाइमेट इज प्लेइंग देयर रोल टू मेंटेन द बायोडायवर्सिटी इन दैट रीजन, या क्लाइमेट हैज बीन डिस्टर्ब? यस, सो क्लाइमेट रेगुलेशन, फ्लड क्या करता है, व्हाट डज फ्लड, हाउ इट सपोर्ट्स अस, बाय गिविंग फर्टाइल सॉइल, यस और नॉट? यदि हम लोग दूर रहे फ्लड प्लेन में, एक्चुअली में व्हाई वी आर गेटिंग प्रॉब्लम, यू नो दैट वी आर, ध्यान से, दिस इज योर व्हाट आई सेड दैट रिवर यहां फ्लो कर रही है, कभी कभी ये यहां पे भी फ्लो करती रहती है, लेकिन आज के डेट में रिवर यहां फ्लो कर रही है, लोग समझ रहे हैं यहां तो नहीं, हम तो यही एग्रीकल्चर अपना घर बना के रहेंगे, भाई साहब के पानी आ गए सब चले गए अंदर में, इट इज एवरीवेयर, इट इज इन द मुंबई ऑल्सो, मिठी रिवर, मिठी रिवर नाला, इट्स लाइक व्हाट आई सेड दैट, दिल्ली का जितने आप नाले देखते हो ना, इट इज लाइक दैट, दिस इज देयर रिवर बेसिन इज वाइडर, and then what happened, change the land use pattern, jahan pe river ki basin hai wahan par bhi ghar bana diya, land mafia, and they have created the house, jab flood aata hai to it is going to that reason also, aur kai karan hai, filhal to ye bataya ki ek cheez, this is the reason it is happening, yes or not? to flood is itself also climate ko regulate karte rehta hai, yes or not? us region mein fertile soil dene ka kaam kiska, tell me, flood, so who is flood रेगुलेशन? यदि ऐसे देखोगे तो मैं छोड़ दूंगा ये सब बताना, पहली बार सुन रहे होगे, अच्छा ये भी कुछ होता है, विच वन वी हैव सीन, यस टेल मी, प्रोविजनिंग सर्विसेज, पीआरसी सपोर्ट चाहिए आपको, कौन सा सपोर्ट चाहिए, प्रोविजनिंग, रेगुलेटिंग, आप लोग इतना ही याद रखो, यस yes? क्या हम लोगों को एस्थेटिक वैल्यू मिलती है, यस टेल मी, अरे मजा आता है जाकर, अरे मजा आता है, स्पिरिचुअल फीलिंग आती है, रिक्रिएशन होता है, सो ये क्या है हमारे लिए, सो एस्थेटिक, स्पिरिचुअल, रिक्रिएशन, ये सब मुझे क्या है, वी आर द कंज्यूमर फॉर दिस, तो हम लोग को कितना वहां मजा आ रहा है, हु असेसेस, जस्ट टेल मी, यस, आप अपने घर पे पापा पापा मम्मी से पूछिएगा, एक समय था कि दे यूज टू ऑन द वॉक एंड दे आर फीलिंग देयर इज इन अ गुड कंडीशन अराउंड, अब क्या बोलते हैं आपके मम्मी पापा, इससे बेहतर है शहर से मैं गांव चला जाता हूँ, इसका मतलब स्पिरिचुअल एस्थेटिक वैल्यू हैज डिक्रीज्ड, यस और नॉट? तो हु असेसेस इट, आपसे बातें करके वो निकाल लेंगे इस रीजन में क्या वैल्यू है, यस और नॉट? सो एस्थेटिक, स्पिरिचुअल, रिक्रिएशन, सपोर्ट सर्विस, नाइट्रोजन साइकिल, कार्बन साइकिल एंड डिफरेंट काइंड ऑफ व्हाट? तो नाइट्रोजन साइकिल क्या करता है, फिक्सिंग नाइट्रोजन इनटू द सॉइल, कार्बन साइकिल फिक्सिंग इट, यस आर नॉट? इफ आई एम टॉकिंग अबाउट दीज आर द डिफरेंट काइंड ऑफ व्हाट इज इट, सपोर्ट सर्विस, यदि नहीं रहेगा तो सपोर्ट तो फिर तो नेचर कहीं कुछ भी नहीं है. So which are the four things on which NEA prepare its report? PRC support. P means provisioning, R means regulate, C means consumer and support. Can you remember in your mind? और यही सब चीज कभी पूछ दिया जाता है ना, तो आप लोग सोचते हो अच्छा ये इस बार किस जगह से पूछा गया, you started finding out. So P4 provisioning, जिसमें food है, वुड है, फ्यूल है, क्या ये डिस्टर्ब हो रहा है, हु विल असेस, एमईए, रेगुलेटिंग, क्लाइमेट रेगुलेशन, यस और नॉट? यस, देयर इज, आई सेड दैट व्हाट, क्लाइमेट, फ्लड रेगुलेशन, सॉयल रेगुलेशन, सॉयल अपनी फर्टिलिटी बनाता है कि नहीं, सॉयल फॉर्मेशन अप्रोच सारा यहां पे आएगा, एंड देन कंज्यूमर सर्विसेज, एस्थेटिक, स्पिरिचुअल, रिक्रिएशन,
And then support services, different kind of cycles to maintain all this. Is it clear? So MEA is playing the same role as IPCC playing in the climate change. Yes or not? He's giving their reports. Yes or not? And who works on it? Yes, tell me. Who works on it? The same? जहाँ वहाँ पर कॉप के पास जाएगा वहाँ पर साइंटिफिक सब्सिडरी बॉडी होगी साइंस एंड टेक एडवाइजरी और वो उसको एक्सेप्ट करेंगे फिर अपनी बातों में लाएंगे एंड देन नेक्स्ट ईयर इट विल बी इम्प्लीमेंटेशन में है कि नहीं SBI इज इट क्लियर सो कन्वेंशन ऑन बायोडायवर्सिटी इट इज क्लियर टू यू विच आर द टू प्रोटोकॉल्स एंड इन द फर्स्ट प्रोटोकॉल में कार्टेगाना में क्या था यस टेल मी एडवांस्ड इंफॉर्मेशन And then which is I said that? Biosafety clearing house. लेकिन ये आगे वाले में भी है लेकिन आगे वाले में और बढ़ गया What I said that? Redressal mechanism for the damage. And then fair and equitable sharing of benefits arising out of their utilization for the especially LM or living modified organism. Finished. It is clear to you. The next point, it is I said that United Nations Convention to Combat Desertification. लिख लेंगे After a gap of what? 94 से AV start हुआ And after it is happening after a gap of every 2 years. और इसमें ऐसा कुछ बताने लायक नहीं है No country is what I said that interested. Sabhi log isme hai. They are sitting, but it is not important as far as killer. So, hum logon ne ye finish kar liya.